students, welcome to BIMT YouTube channel. Students, this is a lecture for MBA second year and this is a specialization subject, that is SHRM. It is HR04, Strategic Human Resource Management, and the paper code is KMB HR04. So we had already discussed in our lecture number one that what is SHRM. हम सब already discuss कर चुके हैं कि strategic human resource management क्या है. आज हम उसी को means अपनी unit one को आगे continue करेंगे with the next topic, that is changing nature of workforce. वैसे आज हमको इस topic से कुछ समझ भी आ रहा होगा कि what it means. Changing nature of workforce में we have to study advances in technology, a more demanding workforce, and shifts in priorities, and combining to change the shape of traditional business and create a revolution in the workplace. Changing nature of workforce में यही है कि अब सब traditional तरीके से हटकर सब advanced technologies, advanced techniques को use कर रहे हैं. हर चीज में latest चीजों को use करके अपने work को और अपने आप को और smart worker और साथ ही साथ work को और effective बनाने की कोशिश की जा रही है. Every business is at present is doing this. The way we work, the shape of our company structures and the expectations of our employees have all undergone a fundamental shift in the 21st century. Give them flexibility. तो ये कुछ points दे रखे हैं changing nature of workforce के. Our first one is give them flexibility. Employees won't just be happy doing one job anymore and looking for vertical progression within that job. तो organization के लिए कि workforce के according to the environment how we can change the workforce or the nature of work. तो सबसे पहले हम अपने employees को we will give them the flexibility. Employees एक ही तरीके का रोल और वो job करके एक ही तरीके के routine से they are not very much happy और उन्हें कहीं ना कहीं ये भी feel होता है कि they are not progressing also. So climbing the corporate ladder is a thing of the past. Flexible and flat structures allow employees to work across multiple areas of the business. तो अगर वहाँ flexible structure होगा तो वो employees को उसमें flexibility feel होगी. They can move to any of the areas of the business. तो multiple options होंगे हर workers के पास और उनके पास भी multiple skills भी आएंगी and they know और उनको पता भी चलेगा किस तरीके से हर चीज को manage किया जाता है या work किया जाता है. This is not only improves their own skills and keeps them engaged, but it adds significant value to the company by building a base of employees who are familiar with different aspects of how the business operates. So, सीधी सी बात है, employees का तो benefit है ही by doing this or by giving them a flexibility. इसके अलावा organization को भी इसके बहुत सारे benefits हैं. Next is use technology to create a better experience. आप यहाँ पर use technology to create a better experience. They have been raised with technology readily available, especially smartphones, which form the hub of the way they communicate, interact and socialize. So यहाँ पर एक example में हम smartphones की बात कर रहे हैं कि smartphones किस तरीके से work करते हैं और वो किस तरीके से हमारे को better experiences दे रहे हैं by using the latest technologies and how they are making the work more easy and more smart. That's why integrating key business tools onto a mobile platform is absolutely essential for forward-thinking businesses. फिर इसके example है, then put health and well-being first. साथ ही साथ जब हम nature of workplace की चेंज कर रहे हैं, environment की चेंज कर रहे हैं, उसके बारे में सोच रहे हैं, तो next point आएगा इसमें put health and well-being first. Employees who manage their employees' health, employers who manage their employees' health and well-being successfully will reap the benefits of doing so. तो यहाँ पर बोला गया है कि employees की health पर भी employers को focus करना चाहिए, ध्यान देना चाहिए, manage करना चाहिए, उनके well-being के लिए सोचना चाहिए. अब ये कैसे हो सकता है, इसके अंदर क्या क्या चीजें आएंगी. It covers nutrition, exercises, mindfulness and even sleep. It also means creating an environment where employees enjoy spending time. तो employers कुछ इस तरीके के environments भी create करें, इस तरीके का माहौल भी बनाएं जहाँ पर employees are very much happy to enjoy that environment or they are spending time. They like to spend the time with. Not only does this demonstrate a strong duty of care from the employer, but it will
द लव। अब इसका एक एग्जांपल मैंने रखा है कि एन एम्प्लॉई हु हैज ट्रबल स्लीपिंग वोंट बी एबल टू परफॉर्म एट देयर ऑप्टिमम। तो सही बात है बिल्कुल, अगर हम उन्हें अच्छा एनवायरमेंट देंगे, उनकी हेल्थ उनकी वेलबींग के बारे में सोचेंगे तो उससे क्या होगा, उससे एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस और इम्प्रूव होगी एंड दैट विल इनडायरेक्टली और डायरेक्टली बेनिफिट्स टू दैट ऑर्गेनाइजेशन। अब एग्जांपल है, अगर आपको बहुत ज्यादा टायर्ड है, कोई एम्प्लॉय बहुत ज्यादा टायर्ड है, उसने दो दिन से नहीं सोया, एक दिन वो सोया नहीं, तो वो इतना अच्छे से एनर्जेटिकली अपना उतने कैलिबर से वॉक नहीं कर पाएगा जितना वो डेली करता है। तो दिस इज अ वेरी मच इम्पॉर्टेंट फैक्ट। मॉडल्स ऑफ स्ट्रेटेजिक एचआर, अभी तो हमने नेचर की बात करी, अब हम बात कर रहे हैं नेचर ऑफ वर्क फोर्स के बाद हम बात कर रहे हैं मॉडल्स ऑफ स्ट्रेटेजिक एचआर। स्ट्रेटेजिक एचआर के क्या क्या मॉडल्स हैं, यहाँ पर जो है फोर कॉमन मॉडल्स दे रखे हैं एचआर के, दैट इज द फॉम्ब्रन मॉडल, द हार्वर्ड मॉडल, द गेस्ट मॉडल एंड द वार्निक मॉडल। तो मॉडल ऑफ एसएचआरएम फॉर स्ट्रेटेजिक ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में ये हमने फोर मॉडल्स की यहाँ पर बात करी है, जिसमें पहला है फॉम्ब्रन मॉडल। ऑल दीज मॉडल्स आर द फॉलोइंग पर्पसेस, अभी जो मॉडल्स बने हैं इनका मेन पर्पस क्या है, पहले हमें पर्पस पढ़ना है इसका, मैंने नोट्स में मेंशन किया है। पर्पस क्या है, दे प्रोवाइड एन एनालिटिकल फ्रेमवर्क फॉर स्टडी एचआरएम, फॉर एग्जांपल क्या क्या चीजें एचआरएम में हम स्टडी कर सकते हैं, जैसे सिचुएशनल फैक्टर्स, स्टेक होल्डर्स, स्ट्रेटेजिक चॉइसेस, लेवल, कॉम्पिटेंस एक्सेट्रा। देन दे वैल्यूएट सर्टेन एचआरएम प्रैक्टिसेस एंड प्रोवाइड डिस्टिंक्टिवनेस टू एचआरएम प्रैक्टिसेस। Then they provide a characterization of HRM that establishes variables and relationship to be researched. Then they had to discover and understand the worth of for explaining the nature and significance of key HR practices. So these are some of the purposes why these models have been established. Then we will discuss the first model, that is Fombrun model. What is Fombrun model? This is the model of HR, human resource management का ये model है। It emphasizes four functions of management. Basically ये four जो management के four functions पे ज्यादा focus करता है and their interrelatedness और उनकी interrelatedness means उनका कितना closely they are interrelated। कौन से हैं वो four management functions? That is selection, appraisal, development and rewards. तो Fombrun model basically फोर मेन मैनेजमेंट फंक्शंस पे वर्क करता है एंड दैट फोर मेन फंक्शंस आर सिलेक्शन, अप्रेजल, डेवलपमेंट एंड रिवॉर्ड्स। दिस मॉडल इज इनकम्प्लीट एज इट फोकसेस ऑन ओनली फोर फंक्शंस ऑफ एचआरएम एंड इग्नोर ऑल अदर एनवायरमेंट एंड कंटिंजेंसी फैक्टर। ये इसका डिसएडवांटेज भी है कि इस तरीके का मॉडल एक तरीके का इनकम्प्लीट है, क्योंकि ये सिर्फ फोर ही मैनेजमेंट के फोर ही फंक्शंस के ऊपर फोकस करता है, अदर फैक्टर्स को इग्नोर करता है। बट दिस मॉडल इज सिंपल एंड कैन सर्व एज अ ह्यूरिस्टिक फ्रेमवर्क फॉर एक्सप्लेनिंग द नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ एचआर एक्टिविटी। बट फिर भी अगर इसका पॉजिटिव वे में देखा जाए तो ये एक सिंपल मॉडल है जिसके अंदर हम इसको प्रॉपरली फोर फंक्शंस को स्टडी करते हैं। This is the diagram. ये इसका Fombrun model का diagram दे रखा है। Human resource management, selection, appraisal, rewards and organizational effectiveness. So this is the diagram. Next is the Harvard model. अब Harvard model second model है strategic human resource management का। This model consists six critical components of HR. अब इसके अंदर हम six components की बात कर रहे हैं। कौन कौन से हैं? Stakeholders interest, situational factors, HR policy choices, HR outcomes, long-term consequences and a feedback loop through. तो ये total six components हैं जिसके ऊपर ये study करता है Harvard model. Harvard model का diagram भी रखा है। इसके अंदर stakeholders interest है, stakeholders आ गए, management आ गए, employee group आ गए, community आ गई, unity आ गई। इसके अलावा situational factors दे रखे हैं, देन एचआरएम पॉलिसी चॉइसेस क्या रहेंगी, उसकी एचआरएम एचआर के आउटकम्स क्या है, दैट इज कमिटमेंट, कॉम्पिटेंस, कॉन्ग्रुएंस, कॉस्ट इफेक्टिवनेस एंड देन इज लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस, दैट इज
इंडिविजुअल वेलबींग, ऑर्गेनाइजेशनल इफेक्टिवनेस, सोसाइटल वेलबींग, तो ये सारी चीजें हार्वर्ड डायग्राम में एक्सप्लेन की गई हैं। सो दिस इज हार्वर्ड मॉडल ऑफ एचआर। देन वी डू कम टू द थर्ड मॉडल, द गेस्ट मॉडल। ये मॉडल जो है डेविड गेस्ट ने एस्टैब्लिश किया था 1997 में। This model emphasizes on the assumption that HR manager has specific strategies to begin with. अब ये मॉडल एक assumption के ऊपर based है, ये मॉडल एक assumption है, that is उसके ऊपर based है कि HR manager जो है वो specific strategies को begin करते हैं, which demand certain practices and when executed will result in outcome. और जब उन्हें हम उनकी वो certain specific strategies को use करते हैं, प्रैक्टिसेस के थ्रू वर्क करते हैं, तो जो रिजल्ट आता है दैट विल बी द आउटकम्स। दीज आउटकम्स इंक्लूड बिहेवियरल। अब वो आउटकम्स किस तरीके से आते हैं, वो रिजल्ट है क्या, जैसे बिहेवियरल, परफॉर्मेंस रिलेटेड एंड फाइनेंशियल रिपोर्ट्स। तो जो आउटकम आएगा वो इस तरीके से आएगा, या तो बिहेवियरल परफॉर्मेंस के बिल में या फाइनेंशियल रिपोर्ट्स के बिल में। द मॉडल एम्फसाइज़ेस द लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ सिक्स कॉम्पोनेंट्स। यहाँ पर बेसिकली सिक्स कॉम्पोनेंट्स की बात हो रही है, दैट इज एचआर स्ट्रेटजी, HR practices, HR outcomes, behavioral outcomes, performance results and financial consequences. तो गेस्ट मॉडल के अंदर टोटल सिक्स कॉम्पोनेंट्स हैं। गेस्ट मॉडल का डायग्राम यहाँ पर दे रखा है। HRM की स्ट्रेटेजीज हैं, क्या क्या स्ट्रेटेजीज हैं, HRM practices, जिसके अंदर हायरिंग, ट्रेनिंग, अप्रेजल, कंपनसेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन आएगा। देन HR outcomes में कमिटमेंट, क्वालिटी, फ्लेक्सीबिलिटी। देन बिहेवियरल आउटकम्स में मोटिवेशन, कॉपरेशन, ऑर्गेनाइजेशनल सिटीजनशिप। देन परफॉर्मेंस आउटकम्स में पॉजिटिव प्रोडक्टिविटी, इनोवेशन, क्वालिटी, नेगेटिव एब्सेंटिज्म, देन टर्नओवर। एंड एट लास्ट फाइनेंशियल आउटकम्स में आएगा प्रॉफिट एंड ROI, दैट इज रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। दिस इज द मॉडल गेस्ट मॉडल। देन द फोर्थ मॉडल, इट इज द लास्ट मॉडल ऑफ SHRM, दैट इज वार्विक मॉडल। वार्विक मॉडल क्या कहता है, दिस मॉडल वॉज डेवलप्ड बाय टू रिसर्चर्स। इस मॉडल को दो रिसर्चर्स ने बनाया था, दैट इज हेनरी एंड पैट्रिक ग्रू ऑफ यूनिवर्सिटी ऑफ वार्विक। हेनरी एंड पैट्रिक ग्रू ने बनाया था, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ वार्विक में वर्क कर रहे थे, रिसर्चर्स थे वहां। हैज द नेम वार्विक मॉडल, और इसी बेसिस का नाम वार्विक मॉडल ही पड़ा। लाइक अदर ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट मॉडल्स, द वार्विक प्रोपोजिशन सेंटर्स अराउंड फाइव एलिमेंट्स। अब वार्विक मॉडल के ऊपर जो है ये भी बेसिकली फाइव एलिमेंट्स पर बेस्ड है। वो फाइव एलिमेंट्स कौन कौन से हैं, पहला है आउटर कॉन्टेक्स्ट, मीन्स मैक्रो एनवायरनमेंट फोर्सेस, मैक्रो मीन्स लार्ज लेवल पे एक्सटर्नल एनवायरनमेंट फोर्सेस पे। दूसरा इनर कॉन्टेक्स्ट, इनर कॉन्टेक्स्ट में माइक्रो एनवायरनमेंट आएगा, माइक्रो स्मॉल लेवल पे हम उस तरीके के एनवायरनमेंट की बात कर रहे हैं। ये दो फाइव फैक्टर्स हो गए, एलिमेंट्स हो गए। तीसरा है, थर्ड वन इज बिजनेस स्ट्रेटेजी कॉन्टेंट, एंड फोर्थ इज HRM कॉन्टेक्स्ट। देन HRM कॉन्टेंट ये भी लिखा है। तो HRM कॉन्टेंट के बारे में लिखा है, द स्ट्रेंथ ऑफ दिस मॉडल इज दैट इट आइडेंटिफाइज एंड क्लासिफाइज इंपॉर्टेंट एनवायरमेंट इन्फ्लुएंसेस ऑफ HR। इंपॉर्टेंट जितने भी एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंसेस HRM के लिए उसको डिस्क्राइब करता है। दिस मॉडल टेक्स कॉग्निजेंस ऑफ बिजनेस स्ट्रेटेजी एंड HR प्रैक्टिसेस। इसके अंदर इंटरनल, एक्सटर्नल सभी तरीके के कॉन्टेंट्स को यूज किया जाता है, जिससे हम अपने बिजनेस में आगे उस कॉन्टेंट को यूज करके वर्क करते हैं। इसका डायग्राम भी रखा है, आउटर कॉन्टेंट एंड इनर कंटेंट। आउटर कॉन्टेंट में सोशल इकोनॉमिक, टेक्निकल, पॉलिटिकल, लीगल कॉम्पिटेंसी ये सारे आएंगे। इनर कंटेंट में कल्चर, स्ट्रक्चर, पॉलिटिक्स, लीडरशिप टास्क, टेक्नोलॉजी, बिजनेस आउटपुट, ये सारी चीजें आएंगी। अब बिजनेस स्ट्रेटेजी, और इसके बाद इनर कंटेंट जो है वो टू पार्ट्स में डिवाइडेड है, बिजनेस स्ट्रेटेजी कंटेंट में एंड HRM कंटेंट में। बिजनेस स्ट्रेटेजी कंटेंट में ऑब्जेक्टिव्स, प्रोडक्ट मार्केट स्ट्रेटेजी एंड टैक्टिक्स आएगा। HRM कंटेंट में रोल्स, डेफिनेशंस, ऑर्गेनाइजेशन एंड HR आउटपुट्स आएगा। अब इन दोनों से जो आपका आउटकम या रिजल्ट आएगा, दैट इज HRM कंटेंट। उसके अंदर HR फ्लोस, वर्क सिस्टम, रिवॉर्ड सिस्टम, एम्प्लॉयर रिलेशन, ये सारी चीजें आएंगी। इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक के, दैट इज फाइव पीज मॉडल। HRM के फाइव पीज क्या है, उसको फाइव पीज मॉडल बोलते हैं। तो वो फाइव पीज हैं, फिलोसफी, नंबर टू इज पॉलिसी, नंबर थ्री इज प्रोग्राम, देन प्रैक्टिसेस, दीज आर द पीज।
These are some of the models of HRM, that is the 5 P's of HRM. So we had discussed the changing nature of workforce, then we had discussed the strategic models, जिसके अंदर हमने 4 type of models पढ़े, उसके अलावा उनके बारे में उनके diagrams को study किया, and then we had studied the what are the 5 P's of HRM. So this is all about today, and thank you, have a nice day.